धन धन जगत गुरु सतगुर अवदास महाराज जी की गुरु रूप प्यारी सास संगत जी जय गुरुदेव धन गुर्देव। आज के पावन और पवित्र शब्द में आज सतगुर अवदास महाराज जी हमें समझा रहे हैं कि भक्ति क्या होती है कैसे करनी है सास संगत जी क्या करना है और क्या नहीं करना ये जो संसार के लोग हैं ना सास संगत जी साध संगत ये संसार की ये वहम भरम, भरम अडंबर प्रखंड को ही भक्ति, भक्ति समझ रहे हैं, हैं। और सदगुरु अवदास महाराज जी हमें ज्ञान देते हुए, हुए। सत्य का जो मार्ग, मार्ग है वो दिखाते, वो दिखाते हुए और उपदेश देते हुए फरमाते हैं कि हे जीव जिस अडंबर को वहम भरम अखंड को तू पखंड को भक्ति समझ रहा है वह भक्ति नहीं है सात संगत जी सतगुरु अवदास महाराज जी का फरमान है ऐसी भगत ना ना नाम, नाम बिन जो, जो कुछ करी करी आ, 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 सो सब परम टेक संग जी सतगुरु अवदास महाराज जी समझाते हैं कि हे भाई से प्रभु, प्रभु की भक्ति प्रभु नहीं होती परमात्मा का जो नाम है वो सात जी सबसे बड़ा है। जैसे सतगुरु अर्जन देव महाराज जी समझाते हैं है, प्रभु का सिमरन सबते उच्चा सात संगत जी अगर धर्म धर्म में सबसे बड़ा कोई है तो वो है परमात्मा का सिमरन। इसलिए सतगुरु अवदास महाराज जी ने हमें समझाया है हरसो हीरा छाड़ के, के करह आन की आस तिनर दोजक जाएंगे सत पा करवदास कहे जीव, जीव अपने अंदर बैठे, बैठे हीरे जैसे, जैसे परमात्मा प्रमा को छोड़कर तू वहम भ्रम अड़ंबर पखंड में इधर-उधर दौड़ रहा है कभी तू इस दर पे जाता है कभी दूसरे दर पर जाता है और सत्संगत जी सद्गुरु जी ने समझाया है जो अपने अंदर बैठे हीरे जैसे परमात्मा को छोड़कर दूसरों की आसरकता है ऐसा जो इंसान है ना सात जी, जी वो नरकों का भागी का बनता है हर सो हीरा छाड़ के करह आन की आस ते आनकी आनकी नर दो जग जाएंगे सतपा कह रविदास और सात जी आज सतगुरु ने सतगुरु रविदास महाराज जी ने हमें यही उपदेश दिया है कि जिस वहम भरम अडंबर पखंड को हम भक्ति समझ रहे हैं वह भक्ति नहीं है सच्ची भक्ति यही है कि हम हाथों से किरत करें अपने परिवार की जिम्मेवार निभाए सात संगत जी परिवार के प्रति समाज के प्रति अपने बच्चों के प्रति माता पिता, पिता के प्रति जिम्मेवार निभाए बच्चों को अच्छी शिक्षा दीजिए पढ़ाइए स्कूल कॉलेज भेजिए कामयाब कीजिए माता पिता की सेवा कीजिए सात संगत जी परिवार की जरूरतें पूरी करें अपने फर्ज निभाए और ईमानदारी से रोजी रोटी कमा के जीवा से परमात्मा का सिमरन करें और जो ऐसा करता, करता है ना सत्संगत जी वो, वो सारी दुनिया का मालिक सतगुरु जी फरमाते उसे, उसे शरीर में से ही मिल जाता है।, है उसे फिर कहीं कही जाने, जाने की जरूरत नहीं पड़ती ऐसी भगत ना होई रे भाई राम नाम बिन जो कुछ करिए सो सब परम कहई और सत्संगत जी जो परमात्मा का सिमरन कर लेता है उसे फिर कोई ज्योत जगाने की जरूरत नहीं पड़ती उसे कोई धूप अगरबत्ती जगाने की जरूरत नहीं पड़ती उसे कोई वर्त रखने की जरूरत नहीं पड़ती सावदास महाराज जी ये दास की पावन पवित्र अमृत बाणी का फरमान है कि अगर सबसे बड़ा कोई है भक्ति में वो है परमात्मा का सिमरन और सास संगत जी सिमरन होता है जब हमारी जो प्रीत है वो सच्ची हो भगत न रसदान भगत न कथ ज्ञान पगतना बन मैं गुफा, गुफा खुदाई संग जी आगे समझाते हैं कि प्रभु की सच्ची भक्ति के, के बिना, बिना रसदान करना, करना, करना और कथा ज्ञान करना भक्ति नहीं है और ना ही जंगल, जंगल और पहाड़ों की गुफाओं में रहना भक्ति है सात संग जी बहुत जीव है जो जंगलों में जाकर पहाड़ों में जाकर परमात्मा की खोज करते हैं धार्मिक स्थानों पर जाकर पर जी ने हमें समझाया है तेरा घट में सिर्जनहार, कस्तूरी घटमय ढूंढत का हे जीव जैसे सात जी हिरण के अंदर से कस्तूरी की खुशबू आती है उस हिरन को नहीं पता होता, होता कि उसकी नाभी में से कस्तूरी की खुशबू आ रही है सासंग जी वो उस खुशबू को ढूंढने के लिए कभी, कभी इधर जाता है कभी उस ओर जाता है कभी इस ओर। उस हिरण को नहीं, नहीं पता कि खुशबू उसके अंदर से आ रही थी। है। थी। इसी प्रकार ये जो इंसान है परमात्मा को ढूंढने के लिए जंगल पहाड़ धार्मिक स्थान तीर्थ स्थान पर जाता है पर इस अनजान जीव को यह नहीं पता कि साहस संगत जी वो सारी दुनिया का मालिक इसके शरीर में ही बैठा है सतगुरु पिपा महाराज जी फरमाते हैं जो ब्रह्मंड है, है, जो, जो खोजे सो में है वही परमात्मा तेरे शरीर में है और मिलता किसे है सात जी जो प्रीत लगाकर परमात्मा की भजन बंदगी करता है सिमरन करता है उसको वो परम पिता परमात्मा मिल जाता है कह रविदास हाथ पहने की संगत जी जिस परमात्मा को ढूंढने के लिए हम सैकड़े किलोमीटर दूर की यात्रा करते की हैं वो परमात्मा तो हमारे अंदर ही बैठा है कह रहा है वो तो तेरे हाथ से भी नजदीक है, है। जी। तीरत तीरत जाई, रतन श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी का फरमान है सब कुछ कर में बाहर नाही बाहर ढोले सो परम पलाये के साथ संगत जी श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी फरमाते हैं गुरबाणी का फरमान है कि जो कुछ जो है वो हमारे अंदर, वो अंदर ही है, है हमारे, हमारे भीतर भी ही है, है। और सास संगत जी बाहर हमें कुछ भी नहीं भी मिलना और जो परमात्मा को बाहर ढूंढते हैं ना सब कुछ कर में बाहर ही बाहर टोले सो परम पलाई ऐसे जो जीव हैं वो भ्रम में हैं सास संगत जी जो परमात्मा को बाहर ढूंढते हैं जय कारण तट तीर्थ जाय रतन पदार्थ कट ही को ढूंढने के लिए तू तीर्थों तो तीर तो पे जा रहा है वो सारी दुनिया का मालिक तो तेरे अंदर बैठा है कथा ज्ञान भगत न बन मैं गुफा खुदाई की परमात्मा के सच्चे भगत को गुफाओं में जंगलों में पहाड़ों में जाने की जरूरत नहीं पड़ती भगत न ऐसी हंसी भक्त न आशा पासी भक्त न कुल कान गवाई सत्संगत जी आगे सतगुरुदास महाराज जी समझाते हैं कि हे जीव भक्ति कोई मजाक नहीं है और ना ही जुए का कोई पासा है जिसको जैसे चाहे डाल दिया जाए अपनी कुल की मर्यादा को भूलना भी भक्ति नहीं है सत्संगत जी भगत ना ऐसी हासी भगत ना आशा पासी भगत ना कुल कान गवाई और सत्संगत जी लोगन राम खिलौना जान के भक्ति को लोगों, लोगों ने खिलौना ही जान लिया और सत्संगत जी सतगुरु जी फरमाते हैं भक्ति कोई मजाक का विषय नहीं है और सत्संगत जी बहुत जीव हैं जो भोले भाले जो लोग हैं परमात्मा के नाम पर उन भोले भाले लोगों को ठगा जा रहा है साधुओं जैसे कपड़े डालकर साधुओं जैसा, जैसा दिखकर सात जी आम जनता को आम, आम लोगों को जीवों को और संगत को ठग रहे हैं और जीव भी जी, बहुत भोले हैं धर्म के नाम पर लोगों को ठगा जा रहा है पर सदगुरु अवदास महाराज जी फरमाते हैं कि हे जीव भक्ति कोई मजाक नहीं है और सास संगत जी परमात्मा के नाम पर किसी को ठगना परमात्मा के नाम पर, पर किसी को वहम भ्रम आडंबर प्रखंड में डालना ऐसे जो जीव है ना, ना सत्संगत जी वो नरकों के भागी बनते हैं अगर हम तो प्रचारक हैं किसी धर्म के, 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 के अगर हम अगर किसी गुरु के चेले के हैं, हैं तो, हमारा तो हमारा ये फर्ज बनता है कि हम जो सत्य है ना सत्संगत जी वो संसार को बताएं परमात्मा कहाँ है क्या करना है क्या नहीं करना जैसे आज सद्गुरुदास महाराज जी समझा रहे हैं ना पगतना इंद्री मानद भगत न आहार कटाई ये सब कर्म का है कि सात संगत जी अपनी इंद्रियों को काबू करना ये भक्ति नहीं है योग साधना भी भक्ति नहीं है खाली पेट रहना भूखे रहना आहार को कम कर लेना और साथ जी वर्त रखना सतगुरु जी फरमाते ये भी भक्ति नहीं है भगत इंद्री बांध है भगत न जोग साध कि परमात्मा का भगत जोग साधना नहीं करता और साथ जी जंगलों पहाड़ों में जाकर जोगी बन जाना ये भक्ति नहीं है भगत आहार कटाई सतगुरु जी फरमाते हैं खाली पेट रहना भी भक्ति नहीं है और साथ जी जैसे सतगुरु कबीर साहब महाराज जी समझाते हैं ना तन गोपाल तन गुरुदेव तन अनाज भूखे कहलटे के सत्संगत जी जिस अनाज को हम छोड़कर भक्ति, भक्ति समझते हैं सतगुरु कबीर साहेब महाराज जी फरमाते हैं जैसे परमात्मा धन्य हैं वैसे ही गुरु भी धन्य हैं जिसने परमात्मा का पता बताया और सत्संगत सत्संगत जी आगे सतगुरु कबीर साहेब महाराज जी फरमाते हैं कि हे जीव ये अनाज भी धन्ने है जिसके खाने से जो मन है ना जी खिल जाता है अगर हम ज्यादा दिन खाली पेट रहे तो क्या होगा सास संगत जी जो शरीर है वो कमजोर होना शुरू हो जाता है और सतगुरु कबीर साहब महाराज जी ने तो ये भी फरमाया है तज़िए तना मिला है गोपाल कि सासंग जी को त्याग कर अनाज को त्याग कर रोटी को त्याग कर, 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 को त्याग कर, कर हम परमात्मा की प्राप्ति नहीं कर सकते परमात्मा को, को कहते हैं ये माला अपनी लीज़े हे परमात्मा जी हमसे खाली पेट भक्ति नहीं होती आप अपनी माला पकड़ो और सातंग जी यही हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हे जीव ये जो कुदरत ने हमें वस्तुएं दी है सास संगत जी फल फ्रूट अनाज खाने के लिए पानी पीने के लिए जो ऑक्सीजन है वो सांस लेने के लिए हर जो चीज परमात्मा ने दी है ना सास संगत जी वो हमारे जीवन के लिए बहुमूल्य है और जो भी दिया है सास संगत जी कुदरत ने हमें बड़ा अच्छा दिया है और सास संगत जी आज सदगुरु अवदास महाराज जी समझाते हैं कि खाली पेट रहना भक्ति नहीं है जैसे सदगुरु कबीर साहब महाराज जी समझा रहे हैं ऐसा है सासंग जी जैसे आज बहुत सारे लोग हैं जो व्रत रखते हैं खाली पेट रहते हैं, हैं। और जी, खाली पेट रहने का था, एक था, था था तो फायदा है जिस प्रकार का खाना आज हम खा रहे था, था हैं हम फास्ट फूड खा रहे हैं सासंग जी और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको बचाना बड़ा मुश्किल होता है हमारा जो खान पीन है ना सासंग जी खान पान है वो बदल गया अगर हम उसकी वजह से अपने एक दिन, एक दिन को खाली पेट रख लें तो उसका, उसका तो, तो कुछ तो ना कुछ फायदा हमारे शरीर को हो सकता है व्रत रखने का जो फायदा है सात संग जी हमारे शरीर को हो सकता है मन को नहीं और इसलिए सात संग जी अगर हमें व्रत रखना है ना तो मन का व्रत रखे कैसा व्रत रखें कि आज के दिन मैंने कोई बुरी बात नहीं सोचनी आज के दिन मैंने कोई बुरा काम नहीं करना मैंने किसी के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं करना मैंने आज अपना समय बर्बाद नहीं करना मैंने आज किसी आज के, के बारे में बुरा नहीं, बुरा नहीं सोचना और सात संगत जी अगर ऐसा वर्त हम हर रोज रखें पहले एक, एक दिन रखे दो दिन रखे तीन दिन रखें अगर ऐसा वर्त हम हर रोज रख लेना सात संगत जी हमारा जो जीवन है वो धन्य हो जाएगा और ऐसे जो वर्त हैं आज मैंने चुगली नहीं करनी और जो अगर मन में लालच आए तो मैंने लालच नहीं करना और ऐसा, और ऐसा जो वर्त, जो वर्त है सारी जिंदगी ही रखना चाहिए जी। ऐसा वर्त जो हमारे जीवन, जो जीवन को सफल कर दे खाली पेट रहना, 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 रहना वर्त नहीं है खाली पेट रहना भक्ति नहीं है सात जी अगर भक्ति करनी है लिए दरवाजे मोहे जम डंडन अला गई तजल है सर्व जंजाल के सारे जो जंजाल है ना सांग जी द्वैश लालच बुरी सोच इसको छोड़ना है अगर वर्त रखना है तो बुरी चीजों को छोड़ने का, का वर्त संगत जी सदगुरु कबीर साहब महाराज जी फरमाते हैं त्याग कर परमात्मा नहीं मिलता भगत न इंद्री बांध है भगत न जोग सादा भगत न आहार कटाई ये सब कर्म कह संग जी ये कर्म कांड है अडम्बर है भगत न निंद्रा सा भगत न बैराग बांध है भगत न यह सब वेद बड़ाई जी आगे सदगुरु रविदास महाराज जी समझा रहे हैं कि निंद्रा को अपने वश में करना भक्ति नहीं है दुनिया, दुनिया से प्राम होना भी भक्ति नहीं है वेदों की उपमा करना भी भक्ति नहीं है सांग जी भगत नेद बड़ाई भगत न मुड़ मुड़ाए भगत न माला दिखाए चरण ये सब गुनी जन गाई। जी, आगे समझाते हैं कि सिर मुडवाना और माला पहनकर दिखाना भी भक्ति नहीं है सत्संग जी बहुत सारे अपने आप को साधु संत कहने वाले साधुओं जैसा वेश बना लेते हैं साधुओं जैसे कपड़े पहन लेते हैं और जी साधुओं जैसे, जैसे कपड़े जैसे पहन लेना गले में माला, माला पहन लेनी सतगुरु जी, जी फरमाते ये भक्ति नहीं, नहीं, नहीं है सिर मुंडवा भक्ति नहीं है और ये सारे गुणवान पुरुषों का यही विचार है भगत न मुड मुडाए भगत न माला दिखाए भगत न चरण तो आए ये सब गुनी जन गाई चरणों को दुलाना भी भक्ति नहीं है भगत न तो लो जानी जो लो आपको आप बखानी जोई जोई करे सो, सो करम बढाई सत्संग जी आगे सतगुरु अवदास महाराज जी समझा रहे हैं कि जीव को उस समय तक भक्ति की समझ नहीं आती जब तक वह अहंकार में बोलता है और सात जी ये सत्य है जब तक, जब तक हमारे, हमारे अंदर अहंकार अंदर है, है हमें सत्य, हमें सत्य, की, सत्य प्राप्ति की प्राप्ति नहीं हो सकती फरमाते हैं, है, जब, जब हम तो होते तब तू अब तू ही में नही हे जीव जब तक तेरे मन में अहंकार है तुझे परमात्मा की प्राप्ति हो ही नहीं सकती और सात संगत जी जब हम अहंकार खत्म कर लें और परमात्मा का सिमरन करके उसको उसकी प्राप्ति कर लें और जब परमात्मा मिल जाता है फिर अहंकार का कोई काम नहीं रह जाता जब हम होते तब तू नहीं। जब तक मेरे पास अहंकार था परमात्मा नहीं मिला और आज परमात्मा मिल गया है अब अहंकार की कोई जगह नहीं रही वाइये सात संगत जी पुत्र कलत्र का करे अहंकार ठाकुर लेखा मंगन हार साथ संघ जी हमें परमात्मा के, के पास, पास जाकर इस, इस जिंदगी का लेखा जोखा देना ये जो, जो शरीर, ये शरीर हम लेके ले ले आए हैं ना सत्य के मार्ग पर चलने के लिए सच का व्यापार करने के लिए सदगुरु कबीर साहब महाराज जी फरमाते हैं धर्म राय जब लेखा मांग क्या मुख लेके जाएगा सात संघ जी इतना बहुमूल्य जो शरीर हमें दिया ये वो शरीर है जिसको देवी देवता भी तरसते हैं तो सेवा ते भगत कमाई तब, तब ए मानुस देही, देही पाई इस देही, इस देही को, को सिमर देव सो देही पज हर की सेव के हे जीव, जीव ये वो शरीर है जो परमात्मा ने तुझे बख्शिश किया है परमात्मा की कृपा हुई फिर कहीं जाके हमें ये शरीर मिला है और ऐसा शरीर है सात संगत जी जिसको बड़े बड़े देवी देवता भी तरसते हैं और इस शरीर में क्यों तरसते हैं संगत जी संगय क्योंकि इस शरीर में ही, ही, ही वो परमात्मा बैठा है सब गोबिंद है, है सब गोबिंद गो है गोबिंद और आज सदगुरु जी फरमा रहे हैं कि जीव को उस समय तक भक्ति की समझ नहीं आती जब तक इसके मन में अहंकार है ये अहंकार ही है सास संगत जी जो हमें संतों की बात मानने नहीं देता और प्रभु की सच्ची, सच्ची प्रीत के बिना जीव जो कुछ भी करता है केवल अपने कर्मों की प्रशंसा करता, करता है हमें परमात्मा से सास संगत जी प्रीत करनी आइए सदगुरुदास कर्म कांड को भक्ति नहीं समझते आज हमें बताया है कि इन कर्मों के करने से भक्ति नहीं होती तो आइए सासंग जी अब सदगुर अवदास महाराज जी से समझें उनसे पूछें कि गुरु जी भक्ति क्या होती है तो सात संगत जी गुरबाणी का फरमान है, है आप गयो तब भगत पाई ऐसी है भगत पाई राम मिलो अपनो गुन खोयो रिद सिद सब, सब, सब जोगवाई जो कि सात संगत जी सदगुर महाराज जी समझाते हैं है। कि अपने आप को खत्म कर लेना और आप, आप कैसे, कैसे खत्म होगा सास जी? जी अपने तो अहंकार को मिटा लेना ये भक्ति की शुरुआत है सास संगत जी यही भक्ति है तो जब प्रभु की प्राप्ति होती है ना जीव का जो अहंकार है वो खत्म हो जाता है जितने भी विकार है रिद्धि सिद्धियों की इच्छा है वो खत्म हो जाती है सात संगत जी आप पा गयो तब पगत पाई कि सात संगत जी अपने आप को लुटाना पड़ता है अपने, अपने आप को खत्म करना पड़ता है क्योंकि इस, इस इंसान, इंसान के अंदर जो मैं मैं है ना, जी मैं, ना जी मैं, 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 ये काम मैंने मैं ही करना, मैं करना है, है मेरा नाम हो, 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 हो मेरे, मेरे, मेरे पास इतना पास पैसा हो मेरे, मेरे पास धन दौलत हो मेरा बहुत सारा बहुत बड़ा मकान हो और सासंगत जी माटी पुत्रा कैसे नचता है देख है देख सुने बोले दो रे फिरता है जब कचपाव है तब गर्व करत है माया गई तब रोवण लगत है और सास संगत जी प्राणी क्या, क्या तेरा जैसे तरवर पंख बसेरा क्या मेरा क्या तेरा सासंगत जी ये जो सारी संसार की वस्तुएं हैं हम यही छोड़कर चले जाएंगे और सात संगत जी साथ क्या जाएगा हमारे कर्म हमारे कर्मों का ही हिसाब होना है सासंग जी जब, जब हमें परमात्मा के आगे, आगे पेश, पेश किया जाएगा, जाएगा। तो सात जी, जी जो हमने आच्छे अच्छे कार्य किए हैं धरती के ऊपर, जो हमने अच्छे कर्म किए हैं, उनका ही लेखा जोखा होना है। तो जी हम अपने कर्मों को सुधारें। आज सदगुरु जी फरमाते हैं कि अगर भक्ति करनी है तो सबसे पहले तो हम अहंकार को खत्म करें सास संगत जी ये अहंकार ही है जो हमें आगे बढ़ने नहीं देता जो हमें अपने, अपने गुरु की गुरबाणी नहीं सुनने देता गुरबाणी के अनुसार अपने जीवन, जीवन को ढालने नहीं देता, देता, देता सात जी ये अहंकार ही है और ये माया का लालच सात जी भाई को भाई, को भाई से, से लड़ा देता है अपने अपनों को धोखा दे रहे हैं एक दूसरे को मार रहे हैं सात जी किस लिए ये अहंकार के जी कारण सास जी द्वेष पैदा होता है लालच पैदा होता है जब इंसान जब आहंकार आहंकार ना, के अंदर अहंकार होना कि मैंने के आगे, आगे बढ़ना है आ, मैं, किसी, मैं किसी किसी के, के पीछे नहीं रह सकता, नहीं रह सकता। ये मुझसे आगे, आगे ना चला जाए प्रसाद संग जी इसी अहंकार में ये लालच भी कर जाता है कि मैंने इतना पैसा कमाना है आस तब हर ताही के पास आत्मा स्थिर तो पई तब ही तो निद पाई धंधन जगत गुरु सतगुरु रविदास महाराज जी समझाते हैं, हैं। कि जीव, जीव की सभी इच्छाएं समाप्त हो जाती हैं तब जीव प्रभु में विलोन विलीन होकर सत्संगत जी उसमें ही समा जाता है स्थिर हो जाता है उस समय सर्वोच्च जो परमपिता परमात्मा है ना सत्संगत जी सर्वोच्च उस परमपिता परमात्मा की प्राप्ति प्रम्थी होती प्रम्थी है।, है और फिर इसे पता, पता लगता है, है तो ही मोही मोही, मोही तो ही अंतर कैसा नहीं है सब गोबिंद है सब गोबिंद है गोविंद बिन नहीं कोई हर इंसान में परमात्मा दिखाई देता है सास संगत जी कब जब हम गुरु से गुरु मंत्र लें सबसे पहले गुरु वाले बने सासंग जी और जो, जो गुरु हमें रास्ता दिखाए उस रास्ते पर, पर, चले पर चलें फिर कहीं जाकर हमारा जो जीवन है वो सफल होना है तो साथ संगत जी हम क्या, क्या करे? करें भक्ति करने, करने, करने के लिए कर क्या करें सतगुरु जी फरमाते हैं जी बा ओंकार जप हतन सो कर राम मिले घर आए कर कह रवदास विचार कहे जीव तू हाथों से किरत कर जीबा से परमात्मा का सिमरन कर अपनी जिम्मेवार ईमानदारी की रोटी कमा वो सारी दुनिया का मालिक तुझे अपने अंदर से ही मिल जाना यही भक्ति है जी हम वह भ्रम अडम्बर पखंड को छोड़े इंसानियत की सेवा करें कोई रो रहा है साध संग जी उसको हंसाए कोई बीमार है पैसे नहीं है दवाई के लिए उसका इलाज करवाए कोई भूखा है रोटी नहीं उसको रोटी दे संगत जी अगर समाज में किसी, में किसी की जरूरत पूरी नहीं हो रही वो बड़ा दुखी, दुखी है उसकी जरूरत पूरी करें। और कई, कई बार सुना बार है ना संगत जी के पुराना मकान था बारिश आई और बारिश में मकान गिर गया नीचे दबने से उनकी मृत्यु हो गई बहुत खबरें आती हैं कि किसी के पास मकान नहीं है किसी के पास सास संगत जी क्या नहीं है यहाँ पे हर इंसान दुखी है तो आइए सासंग जी हम भी अपना फर्ज निभाए जितनी की परमात्मा ने हमें झोली दी है उसके अनुसार हम सेवा ये गुरु जी का ही है कि हे जीव तू जीबा से परमात्मा का सिमरन कर हाथों से कर और सदगुर रविदास महाराज जी फरमाते हैं किसी से ईर्खा मत कर किसी से नफरत मत कर सब परमात्मा का रूप है रविदास पिया है बस मानव प्रेम माहे कि, दूसरे इंसानों को, को प्यार करना प्यार उनका, उनका सम्मान करना ये भी भक्ति भी भी है सात संग परमात्मा की प्राप्ति है जैसे हम किसी माता पिता के बच्चों को वो... अगर अच्छी अच्छी शिक्षा दें भूखा है रोटी खिलाए उसका ख्याल रखें उसके माता पिता बड़े खुश होते हैं और सात संग जी ये सारा संसार है परमात्मा के बच्चे और जब हम इंसानों का ख्याल रखते हैं ना वो परमात्मा बड़ा खुश होता है और सत्संगत जी वहम भ्रम अडंबर प्रखंड से बचें अपने बच्चों को खूब पढ़ाएं बाबा साहब का भी पहला उपदेश यही था ना पढ़ो सतगुरु जी फरमाते हैं माधो अविद्या हितकीन बबेक दीप मनी सत विद्या को पढ़े प्राप्त करे सदा ज्ञान रविदास कहे बिन विद्या नरक को जाने जान कि हम शिक्षा के बगैर कुछ भी नहीं है सत्संगत जी अपने बच्चों को खूब पढ़ाइए स्कूल कॉलेज भेजिए वो बड़े बड़े ऑफिसर बने राजनीति में आए बिजनेसमैन बने।, बने दूसरा जो उपदेश था बाबा साहब का जुड़ो, जुड़ो। सत्संगत मिल रही है मधु जैसे हम मधुमुखियों की तरह आपस में रल मिलकर रहे एक साथ रहें और करना क्या है मिलकर सात संगत जी संघर्ष करो प्रादीनता पाप है जान लि रमीत रविदास दास परादीन सो कौन करे है ऐसा चाहूं राज मैं जहां मिले सबन, सबन को अन्न छोट बड़े सब संबसरवदास रह प्रसन्न और साथ जी वो समानता तब ही आएगी, आएगी ऐसा बेगमपुरा शहर को ना दुख अंदो नहीं तैठाओ बेगमपुरा फिर ही बसेगा अगर हम गुरु के दिखाए मार्ग पर चलें। और साथ जी प्राधीनता पाप है गुलामी जो होती है वो पाप है चाहे शारीरिक हो चाहे मानसिक हो हर प्रकार की गुलामी, गुलामी पाप होती है और ऐसा राज, राज लेके आना है, है जिसमें कोई कोई जात-फात ना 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 हो बड़ा बड़ा ना हो ना हो हो बड़ा छोटा सब एक समान सतगुरु जी, जी।, जी।, जी फरमाते हैं सबका भला सोच परका बुरा ना रखो चीत दुख तुमको दुख नहीं पाएगी सात संगत जी जो सबका भला सोचता है ना परमात्मा सबसे पहले उसी का ही भला करता है सा संगत जी बड़े भाग्यशाली हो गुरुओं के गुरु ढालिए हाथों से गिरत कमाई कीजिए जीवा से परमात्मा का स्मरण कीजिए और इस शरीर में से ही परमात्मा की खोज कीजिए सा हमें कहीं और परमात्मा नहीं मिलना इस शरीर में से ही मिलेगा सात संगत जी और अच्छे अच्छे कर्म करते रहिए क्योंकि जब भी जब हमारा हिसाब होना, होना है ना साध संगत जी जो ये जो संसार है अगर अच्छे, अच्छे कर्म करते, करते हैं ना हम, हम तो ये, तो ये संसार भी याद रखता है हम जितने भी, भी महापुरुषों के पर्व मनाते हैं साध संगत जी उनको याद करते हैं क्या हम पैसे पैसे के लिए याद करते हैं क्या हम उनके शरीर शरीर के लिए याद करते हैं क्या हम उनके मकानों के लिए बड़ी बड़ी कोठियों के लिए याद करते महलों की नहीं जी जो महान कार्य वो करके गए हैं तो हम भी, भी उनके चेले हैं उनके अनुयायी हैं सात जी हम भी अच्छे कार्य करें, करें अच्छे कर्म करें।, करें फिर हमारा जो जीवन है वो सफल हो सकता है हर सो हीरा छाड़ कर आस ਤੈਨਰ ਦੋਜਕ ਜਾਹਿੰਗੇ ਸਤਿ પાਖੈ ਰਵਦਾਸ ਤੈਨਰ ਦੋਜਕ ਜਾਹਿੰਗੇ ਸਤਿ પાਖੈ ਰਵਦਾਸ ਜਪੋ ਜੀ ਸਤਨਾਮ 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 ਸੋਹੰ ਸਤਨਾਮ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਰਪੈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰੂ ਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਜੈ ਗੁਰਦੇਵ ਧੰ ਗੁਰਦੇਵ ਸਤਨਾਮ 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 ਸੋਹੰ ਸਤਨਾਮ